यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। नमस्कार। हमारे जीवन में काफ़ी बार छोटी छोटी समस्याएं आती हैं। काफ़ी लोग इनको नज़रअंदाज करना पसंद करते हैं, लेकिन यह उचित नहीं। काफ़ी लोगों को छींकें बहुत आती हैं, जिसे एलर्जी भी कहा जाता है, जो कि एक स्वस्थ व्यक्ति व उसके स्वस्थ जीवन के लक्षण नहीं है। हमारे देश भारत की भूमि पर बहुत धूल है, जो कि धरती पर उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन के हिसाब से स्वाभाविक है। ऐसे वातावरण में कई लोग छींकों की बीमारी से प्रभावित हो जाते हैं। लोग इस बीमारी को अधिक महत्व नहीं देते, मगर यह भूल आगे जाकर भविष्य में बड़ा रूप ले लेती है। इन छींकों से निजात पाने में एलोपैथिक मेडिसिन सक्षम नहीं, वो तो केस को और भी जटिल कर देती हैं। परंतु ऐसी कोई बीमारी नहीं जिसका उपाय प्रकृति के पास नहीं। हमारी पूजनीय गाय माता के गव्यों के द्वारा गव्य अमृतम पंचगव्य नासिक औषधि तैयार करता है। ये नासिक औषधि तो इतनी लाभकारी है कि पैरालिसिस, अनिद्रा, खर्राटे, डिप्रेशन, थकान, छींके, खांसी, नजला आदि अर्थात कफ संबंधित सभी रोगों को पूर्ण रूप से ठीक करने में सक्षम है। एक महोदय ने पंचगव्य स्टोर से इस नासिक औषधि का प्रयोग किया और हमें अपना रिव्यू दिया। आइए उनके विचार जानते हैं। मेरा नाम सिकंदर प्रसाद है। मैं यहाँ से पंचगव्य की दुकान से ये दवा नाक में डालने वाला अपने बेटा हमारे 5 साल से पीड़ित थे। नाक से इतनी छींक आती थी कि वो दिन और केवल सोने के समय ही उनकी छींक बंद होती थी, बाकी वो छींकते ही रहते थे। मैं उनका ट्रीटमेंट यहाँ कराया सफदरजंग में। स्पेशलिस्ट जो होते हैं नाक गला कान का, वो देखे थे। फिर उन्होंने बोले कि ये लाइफ टाइम ये दवा खाना पड़ेगा। वो दवा खाए 5 साल से। फिर हमें किसी तरह से किसी ने सज्जन बतलाए कि ये पंचगव्य का दुकान है यहाँ पर आईएनए में, आप एक बार वहाँ देखिए न। खुशी बने कोई भगवान की दया से वहाँ पर एक बार मिली। फिर मैं आया, एक यही शीशी हमको यहाँ से मिला। फिर मैं वो दवा हमारे बेटे डाले। मैं बहुत प्रयास से डालते नहीं है। आजकल के बच्चे इन चीज़ों में विश्वास ही नहीं करते। मैंने बहुत उनको अपने छोटे बेटा को बहुत दुलार करता हूँ। मैं बहुत दुलार से उनको नाक में ये दवा डाला। मात्र 1 महीना लगातार इसको डाले। ये 5 साल की जिसको डॉक्टर, अंग्रेजी डॉक्टर बोल रहे थे कि ये कभी नहीं छूटने वाला है, हमेशा दवाई खाना पड़ेगा, वो हमारा लड़का पूर्ण रूप से अब ठीक है। छींक बंद है उनकी, जबकि ये पूरी इसकी कोर्स भी वो पूरा नहीं किए हैं। इसलिए हम पर अब पूर्ण रूप से इस दवा पर, चाहे इस के सभी दवाओं पर क्या प्रोडक्ट कहते हैं, उस पर हमें विश्वास है। मैं इतना ही कहूँ। गव्य अमृतम पंचगव्य नासिक औषधि की शुद्धता के लिए उत्तराखंड के हिमालयों की शुद्ध देसी बद्री गायों के गव्यों का प्रयोग करता है। इसलिए भी यह नेजल ड्रॉप इतनी सक्षम है और इसके परिणाम अत्यंत ही लाभकारी है। हम आशा करते हैं कि इस वीडियो ने आपको काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी दी होगी। अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन पर जाएं या इन नंबर्स पर संपर्क करें। आप अपने क्वेरीज व क्वेश्चन हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर बता सकते हैं। धन्यवाद।